नमस्कार दोस्तों, आरजी स्टडी कॉर्नर में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जीव विज्ञान के आवृत बीजियों की वर्गीकी पाठ से 20 महत्वपूर्ण प्रश्न लाया हूं, जो कि पार्ट 2 है। इसका पहला पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है। जिन्होंने नहीं देखा है वो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं यह बता दूं, यह इम्पोर्टेंट है रेलवे, एसएससी, यूपीएससी, यूपीएससी और दूसरे गवर्नमेंट एग्जामिनेशन के लिए। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा प्रश्न है, निम्न रेशों में से कौन पौधे के तने का उत्पादन नहीं है? सन, पटसन, जूट या कपास? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, कपास रेशों में से कपास तने का उत्पादन नहीं है। हमारा अगला प्रश्न है, किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? चना, मटर, सोयाबीन या अरहर? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, सोयाबीन में अधिकतम प्रोटीन होता है। हमारा अगला प्रश्न है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती है? प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का, वसा का या सेलुलोज का? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, प्रोटीन का। दालें प्रोटीन का अच्छा स्रोत होता है। हमारा अगला प्रश्न है, भारत की प्रमुख धान्य फसल कौन सी है? चावल, ज्वार, गेहूं या मक्का? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, चावल भारत की प्रमुख धान्य फसल है। हमारा अगला प्रश्न है, उच्च रक्तदाब को रोकने हेतु औषधि प्राप्त किससे होती है? डिजिटेलिस की जाति से, सिलिकोना जाति से, राउबुल्फिया जाति से या पेबेओवर जाति से? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, राउबुल्फिया जाति से उच्च रक्तदाब को रोकने हेतु औषधि प्राप्त होती है। हमारा अगला प्रश्न है, तंबाकू की पत्तियों में क्या होता है? कैप्साइसिन, कोल्यूबिसिन, निकोटीन या एस्पिरिन? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, निकोटीन। तंबाकू की पत्तियों में निकोटीन होता है। हमारा अगला प्रश्न है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? नींबू, संतरा, आंवला या मिर्च? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, आंवला विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक मानव निर्मित धान्य है? हार्डियम बुल्फेगिया, ट्रिटिकेल, जियामेज या ट्रिटिकम बुल्गेयर? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, ट्रिटिकेल मानव निर्मित धान्य है। हमारा अगला प्रश्न है, हल्दी टर्मरिक चूर्ण टर्मरिक पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? शुष्क मूल से, शुष्क बीजों से, शुष्क प्रकंद से या शुष्क फलों से? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, शुष्क प्रकंद से हल्दी यानी हल्दी चूर्ण टर्मरिक पौधे प्राप्त होता है। हमारा अगला प्रश्न है, वर्तिका और वर्तिकार उपयोगी उत्पाद होते हैं? आसाफोइटिडा में, कैंसर में, फेनल में या साइलियम में? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, केसर में वर्तिका और वर्तिकाएं उपयोगी उत्पाद होते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, कोकेन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकृतिक रूप से पाई जाती है? जड़, फल, बीज या छाल? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, छाल में कोकेन सिनकोना पाई जाती है। हमारा अगला प्रश्न है, रिस्प्रेन नामक औषधि प्राप्त किससे होती है? फेरुला फिटिटा से,
राउबुल्फिया सप्रेंटाइनस में डिजिटेलियम परफ्यूरा से या एट्रोपा बेलाडोना से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, राउबुल्फिया सप्रेंटाइना से रेस्पिन नामक औषधि प्राप्त होती है। हमारा अगला प्रश्न है, अफीम प्राप्त किया जाता है किससे? सूखी पत्तियों से, जड़ों से, बिना पके फल के लेटेक्स से या पके फल के लेटेक्स से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, बिना पके हुए फल के लेटेक्स से अफीम प्राप्त होता है। हमारा अगला प्रश्न है, कॉफी पाउडर के साथ मिलाए जाने वाला चिकोनी चूर्ण प्राप्त किससे होता है? इसके ऑप्शन है जड़ों से, पत्तियों से, बीजों से या तनों से। इसका सही उत्तर है जड़ों से चिकोनी चूर्ण प्राप्त होता है। हमारा अगला प्रश्न है, पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होती है? पुष्पों से, बीजों से, पत्तियों से या फलों से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, बीजों से कॉफी प्राप्त होती है। हमारा अगला प्रश्न है, फूलगोभी के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है? पत्तियां, पुष्पक्रम, जड़ या वानस्पतिक कलिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, पुष्पक्रम फूलगोभी का भाग खाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, लौंग क्या है? तने की गांठें, जड़ की गांठें, पत्तियां या सूखे फल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, सूखे फल एक लौंग है। हमारा अगला प्रश्न है, भोजपत्र उत्पन्न होता है सिंकोना की छाल से, डलबर्जिया की छाल से, बेटुला की छाल से या फाइबर की पत्ती से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, बेटुला की छाल से भोजपत्र उत्पन्न होता है। हमारा अगला प्रश्न है, केसन किससे उत्पन्न होता है? हिबिस्कम के पुंकेसर से, इंडिगोफेरा की जड़ों से, क्रोकस के वर्तिका तथा वर्तिकार्ग से या मूसा के दलों से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, क्रोकस के वर्तिका तथा वर्तिकार्ग से केसर उत्पन्न होता है। हमारा अगला प्रश्न है, मोफ्रिन निकाला जाता है किससे? सिंकोना ओफोसिलिनिस से, पेवर सोमिनिफेरम से, रोफिल्विया सप्रेंटाइना से या एकोनिटम नेपलस से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, पेपेवर सोनिफेरम से मोर्फिन निकाला जाता है। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करें और आपका दिन शुभ हो।